वाली हूँ। देखो एक बात ही मैंने कुदाल तोड़ दिया। एक बात ही पहले मैंने कुदाल तोड़ दिया, फिर बारिश हो गई। लगता है मेरे से नहीं होगा काम। ओ आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं विनीता बोरा आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल विन्नी पहाड़ी में स्वागत करती हूँ। तो आज मैं बहुत टाइम के बाद ब्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ। तो जो भी होगा आप लोगों को दिखाऊंगी। तो अभी सुबह के 7 बज चुके हैं, धूप भी आ चुकी है। तो आप लोगों को अभी का मौसम दिखाती हूँ मैं। तो आज का मौसम कुछ ऐसा है। कल शाम के टाइम थोड़ी बारिश हुई थी, फिर थोड़ा सा रात में भी हुई, ज़्यादा तो नहीं हुई। तो मैं अभी पहले नाश्ता बना लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आप लोगों को नाश्ता बनाने के बाद। नाश्ता बन चुका है, पूरी और आलू की गुटकी और पुदीना की चटनी। हेलो दोस्तों, तो नाश्ता करने के बाद हम आ गए हैं खेत में, मम्मी और मैं। तो यहाँ पे घास होती है ना, चरी बोलते हैं हमारे यहाँ, और मक्का उसके साथ, जो गाय भैंस खाते हैं। बाद में जब रोपाई का टाइम होता है तो तब हो जाता है, किसी का जल्दी भी हो जाता है, तो इसलिए बो रहे हैं। आज मम्मी खोद रही है, मैंने तब तक बिच्छू घास होती है जो वो काटना है, उसको काट लेती हूँ, फिर मिलती हूँ। तो ये है चरी, हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, गाय भैंसों के लिए घास। और घास बोलते हैं। ये है मक्का, ये है मक्का, ये है गाय भैंसों वाला, ये है घास। बो दिया इसमें, और मैंने काटना, इतना कल काट लिया था, थोड़ा सा और काटना है। दूर बन जा खाना हमें सोना ढूंढ सके। तो देखो दोस्तों, मैं कितनी काम वाली हूँ। देखो एक बात ही मैंने कुदाल तोड़ दिया।
बात ही पहले मैंने कुदाल तोड़ दिया, फिर बारिश हो गई। लगता है मेरे से नहीं होगा काम। ओ फोन में पानी नहीं चला। काशी मी चप्पल हाँ ठहर भिज गया यार। अब तो चाची बोल रही ना, पहले से बचपन में ना जब गोबर ले जाते थे ना तो सब साथ में ले जाते थे, एक दिन उसका करके। तो उस टाइम पे हलवा बनता था, तो मैं छोटी थी तो मैं धोती पहन के हलवा खाने आ जाती थी बोल। बचपन। और अभी इतनी ज़्यादा बारिश हो गई है, चाची लोगों के वहाँ रुके हैं, यही नीचे बोल रहे थे हम। यार बोलू क्या तो आज सब लोग काम करने निकले थे खेतों में और बारिश आ गई, सब घर को भाग रहे हैं। मजा है वैसे देखने में। तो देखते हैं कब तक रहती है बारिश, उसके बाद हम खेत में जाएंगे, फिर जाएंगे उसके बाद घर। हेलो दोस्तों, तो अभी दिन के 2 बज चुके हैं। तो उस टाइम तो बारिश आ गई थी, फिर घर को आ गई थी, उसके बाद कुछ काम हुआ नहीं। तो अब खाते हैं खाना। मम्मी भी बोल रही है भात ले जा, तो पापा का वेट भी कर रहे थे। तो अब खाना खाते हैं। आज मैंने बनाई है भटकी चुड़कानी और भात, तो अब खाते हैं। हेलो दोस्तों, तो अभी शाम के टाइम जो खेत से हम आ गए थे घर को, बारिश लगी थी जब, तो उसी खेत में जा रहे हैं। और थोड़ा सा और है वो, फिर दूसरी जगह भी बोना है, तो चलते हैं। ओ जिया मम्मी हाय, यहाँ जाओ। क्या बन रे तल की आ तो थोड़ी बब्बा मुखी लोग आए बा खाना आटन छे क्या बूत करना छे बूत करण मले क्या शरम तुम्हें नाम नहीं बिगाड़। हाँ बूत कर बूत मन लगबे दोहर भगनी जामन छे कानूल वॉश ढंगल काट सही कोनी में यस एक ढंगल काटने ताकि दोहर बना जामो ना उती। ऐसा कर दिखाओ रे, यहाँ जाओ या गमछा हटाओ या बब्बा हो है या जी आ मम्मी शर्मा गे है। काम करू जी उन्हीं आमी रात्या बे मिल कोण तोड़ है एल आई उन्हीं एल दोहर ले रही दोहर लो थोड़ा चुवाल। आज यो गौड़ में रही यार हम हो पे काटे ना कब आ जा अब यो खन्नु पे। तो ये वाला खेत हो गया है, अब नीचे जाते हैं। बड़ी मुश्किल से हो पूरा ये बाढ़ खेत कहाँ लगाओ है। तो यहाँ थोड़ी सी घास हुई है, इसको काटना है और मम्मी उस साइड बो रही है। इसे हमारे यहाँ जवाद बोलते हैं और लोग वहाँ कुछ और भी बोल सकते हैं। ये हेलो दोस्तों, तो अभी 7 बजने वाले हैं। 7 बजने में थोड़ा सा टाइम है अभी, तो अभी हुआ है काम पूरा। अब चलते हैं घर को। तो आप लोगों को आज का ब्लॉग पसंद आता है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा, और जो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।